बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम नबील नियाज़ है, मेरा टाइपिंग का पहला टेस्ट। नबील नियाज़ बेटा, एक क्वेश्चन भी हम आपसे पूछेंगे। आप हमें ये बता दें कि आउटपुट डिवाइसेस क्या होती हैं। ऐसी डिवाइसेस जो हमें डाटा कंप्यूटर रिसीव करता है, जो कंप्यूटर से डाटा रिसीव करती हैं। ठीक है जी, शाबाश। आप टाइपिंग करना शुरू कर देंगे। गुड। वेरी गुड जी, वेरी गुड, शाबाश, वेरी गुड जी। यस बेटा, आपकी स्पीड है 40 से ऊपर और 50 से कम, तो इस हिसाब से आपको 25 में से 20 नंबर दिए जा रहे हैं। शुक्रिया जी, थैंक यू।